तोशिबा वॉशिंग मशीन की E3 जब भी इसका एरर आता है तो इसका ये स्विच का प्रॉब्लम होता है। E23 सॉरी E23 जब भी इसका प्रॉब्लम आता है तोशिबा मशीन का, वॉशिंग मशीन का, इस स्विच को रिप्लेस करेंगे तो आपका प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगा। ये है जो होता है हमारा डोर लॉक स्विच होता है। ये देखिए, ये डोर लॉक स्विच होता है, इस पैनल के नीचे इस साइड में होता है। तो इसको चेंज करने के बाद में आपका E23 का प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगा।